अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू अनदर व्लॉग। तो आज का व्लॉग करते हैं जी शुरू। बहुत ही हसीन मौसम बना हुआ है, तो सो के उठा हूँ तो मौसम देखा बहुत ही हसीन है। पहले तो धूप थी, तो जैसे मैं उठा हूँ बहुत ही खूबसूरत मौसम बन गया। काश मैं पहले उठ जाता तो पहले खूबसूरत मौसम हो जाता। ऐसे तो नहीं होता है। ये आंधी टाइप है, तो बारिश का मौसम बना हुआ है। ये अमरूद का जो है पौधा है, तो इसको पानी देना, शायद बारिश आ जाए तो इसका पानी खुद बहुत लग जाए। तो बारिश आज दिया। ये हमारी गली का हाल देखें जी। आज के व्लॉग में आपको यही बताएंगे। ये देखें गली में पानी देखें, ये बाइक है इसका हाल देखें, ये बाइक है इसका हाल देखें। तो चलें, अभी मैं देख चुका हूँ। ये आप गाय देख सकते हैं हमारी गली का हाल, ये देखें। शेक पी लिया? पी रहा हूँ, अकेले ही पीऊंगा। शक्ल इधर करो। Oh my God! Wow! मैं अभी शेक बनाऊंगा। तो अब आइस निकालेंगे।